हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल एसएचजी पॉइंट डीएम पर। आज हम बात करने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में। तो चलिए जानते हैं, भारत में सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ है? तो वो है गोरखपुर में। भारत की सबसे तेज ट्रेन कौन सी है? तो वो है वंदे मातरम एक्सप्रेस। भारत में कुल कितने रेलवे जोन हैं? तो 18 हैं। भारतीय रेलवे का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो वो है नई दिल्ली में। भारतीय रेलवे की स्थापना कब हुई थी? वो हुई थी 1853 ईस्वी में। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।